सहजन खाने के फायदे। नंबर 1, सहजन में पाए जाने वाले पोषक तत्व पेट की चर्बी को कम करने में हेल्प करते हैं। इसका काढ़ा बनाकर पीने से हड्डियां स्ट्रॉन्ग होती हैं। नंबर 2, सहजन में भरपूर मात्रा में विटामिन सी और एंटीवायरल गुण होते हैं जो आपकी इम्यूनिटी को स्ट्रॉन्ग करते हैं और बार बार बीमारियों से बचाते हैं। नंबर 3, सहजन का सेवन दिमाग को तंदुरुस्त रखता है और याददाश्त को बेहतर बनाता है। नंबर 4, सहजन पेट में दर्द, अल्सर, लीवर और किडनी को डिटॉक्सिफाई करने, तनाव और थायराइड फंक्शन को दुरुस्त करने में फायदेमंद होता है। नंबर 5, सहजन में विटामिन ए और आयरन भरपूर मात्रा में होते हैं जो थकावट और कमजोरी को दूर करते हैं और शरीर में खून की कमी को भी पूरा करते हैं। ऐसे ही हेल्थ रिलेटेड जानकारी के लिए हमें फॉलो